न्यू डॉग इन पार्क। और ये भी बहुत क्यूट है। पहली बार मिल रही हूँ इससे, फिर भी ये मेरे को काट नहीं रहा, ना ही मुझ पे भौंक रहा है। और इससे जेलस हो रहा है ये वाला डॉग कि मैं इसकी पहले से फ्रेंड हूँ। इसका नाम लिखेंगे, क्या नाम रखे इसका? अच्छा, ये बहुत छोटा है लेकिन।